ये सब्जी वाला इस लौकी के अंदर माइक डाल देता है और इस लड़की को दे देता है। तो ये लड़की कहती है, अरे भैया मैंने खीरे मांगे थे, आपने लौकी दे दी। तो ये कहता है, अरे मैडम ये लौकी मैं स्पेशली आपको दे रहा हूँ, वो क्या है ना मेरे खेत में नई नई लौकी उगी है, तो मैं सोचता सबसे पहले आपको दे दूं क्योंकि आप मैरी डेली की ग्राहक हो। तो लड़की ठीक है बोलकर चली जाती है और घर आकर कहती है, मेरा पति तो ऑफिस चला गया, एक काम करती हूँ अपने बॉयफ्रेंड को घर में ही बुला लेती हूँ। फिर ये फोन करके बॉयफ्रेंड को घर आने को कहती है, तभी इसका बॉयफ्रेंड आ जाता है। फिर ये दोनों प्यार भरी बातें करने लगते हैं। तो इसका बॉयफ्रेंड कहता है, ज्यादा टाइम वेस्ट मत करो, चलो रूम में चलते हैं। तभी इसका पति आ जाता है और कहता, अरे इतनी भी क्या जल्दी है अंदर जाने की, और कहता है, मुझे तुम्हारी सारी सच्चाई का पता चल गया है। तब लड़की पूछती है, तुम्हें ये सब पता कैसे चला? तो लड़का बताता है, मैंने सब्जी वाले से बोलकर लौकी के अंदर माइक छुपाने के लिए कहा था। दोस्तों अब इसने अपनी पत्नी के साथ जो किया वो देख कर तो आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर ये पत्नी को भला बुरा बोलकर हमेशा के लिए घर से निकाल देता है।